अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू माय न्यू यूट्यूब चैनल। आज मैं आपको दिखाऊंगी कैनरी वॉफ। तो हो जाए तैयार और उठा लें अपने कार्ड और हम आपको डायरेक्ट लेके जाएंगे कैनरी वॉफ। जैसे कि आप देख सकते हैं कि हमने कार्ड टैप करते साथ ही ट्रेन के सफ़र के बगैर ही हम पहुंच गए हैं कैनरी वॉफ। आपको मैं डायरेक्ट ट्रेन स्टेशन पर लैंड करवाऊँगी और देख रहे हैं कि कितना रश है, लेकिन यहाँ के लोगों को परवाह नहीं है कि आप उनकी वीडियो बना रहे हैं नहीं बना रहे। फिर हम चलते हैं, डायरेक्ट लैंड करते हैं हम कैनरी वॉफ के पार्क में। और इतना खूबसूरत पार्क, लेकिन यहाँ पर भी लोगों को कोई परवाह नहीं है कि कौन क्या कर रहा है क्या नहीं। और यहाँ पर सिर्फ आप अपना इंजॉय करेंगे और लोगों को देखेंगे कि वो क्या कर रहे हैं, लेकिन लोग आपको बिल्कुल भी नहीं देखेंगे। फिर हम चलेंगे कैनरी वॉफ से सीधा आपको मैं लेके जाऊँगी जहाँ, और इंतहाई खूबसूरत और दिलकश नज़ारे आप देख सकते हैं। यहाँ के लोगों को कोई परवाह नहीं कि कौन क्या कर रहा है क्या नहीं है, बस उनको परवाह है तो सिर्फ अपने बच्चों की। और फिर हम वहाँ से चलते पहुँचे हैं एक ब्रिज पे। हम ब्रिज पे लैंड करेंगे और आप देख सकते हैं कि कितना खूबसूरत ब्रिज है।